गाड़ी के अंदर गाड़ी मैं चेकिंग पास कर सकता हूँ करना है वहाँ से हम करेंगे चेक फास्ट अभी भी आने वाला सकता है हम चेक पास करना है ऐसे मिशन का सुना वो वाटर बम ब्लास्ट हुई है चेक पॉइंट पे जाना है हमारा बदली का सर अब जाएंगे चेक पॉइंट करने के बाद चेक पॉइंट कितनी है ये मिशन मिला हमें मिशन कंप्लीट करना है मिशन कंप्लीट करने के बाद हमारे